Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. And today I am going to tell you that how to tackle with the MS Word and how to do work on MS Word, how to prepare the page, how to manage the layout, how to work on MS Word. So here I'm gonna start a complete tutorial of Word and MS Word. And I'm going to make the lectures of lecture 1, 2, 3, 4, 5 respectively. And then I'm going to teach you that how you can change the page, you can change the page color, you can change the border length, border width, and each and everything. So I think let's start the video and let's move on and learn how to use the MS Word. I'm going to start my screen share and I'm going to tell you one by one all the steps involved in starting the MS Word and in starting the page and how to work with MS Word. I'm having Windows 10 with my Dell laptop, and if you are using Windows 10, then it will be so easy. Otherwise, if you are going to use Windows 7, so this is also the same as this is in the Word, MS Word with Windows 10. So let's move on. I'm going to share the screen. So friends, here is my desktop, and as you see that my desktop has a toolbar here at the bottom of the screen. You can see that there here is an MS Word option. I'm going to double click it. And you will have to wait for the MS Word to appear like this. Okay, then you have got this format of MS Word. Here you can see that the first one is blank document. So I'm going to click the blank document. So double click on blank document. Okay, so here the page came. This one is the page. Okay, if I'm going to click on the very side corner of the page. So here you can see that there is the margin length. I'm going to tell you that we take the margin from bottom, from top one, from left one, gutter zero, from bottom one, and from right one. And gutter position is left. That means that you can use the alphabetical form from the left to right. Okay, then orientation is portrait. Portrait is like from up to down, and if you're going to switch it to landscape, so you can use it like this, and portrait and landscape. Okay, basically when we use to write the document, we use the portrait like this. And if we are going to use to make some banner or to make some poster or to write something like quotation or anything other, we use it on the landscape. Okay. And then paper, multiple pages, normal. And preview is like this. Okay. When you will write something, it will appear in the format as below, like the preview. Okay, and this is the normal page setting, margin settings. Then you can see that here comes page. Page width is 8.5 and page height is 11. This is the height and width of a normal page in MS Word. Okay. Then a layout. Layout means that how you can use the page. Okay, this one will be goes to okay. Then you can zoom it from here. We normally take 140. Okay. Yes, we normally take 140 when we check or when we write something. But if you are going to see, if you want to see the page on zoom out, so here it goes zoom out. Okay, so this one was something that how to start the MS Word and how to prepare the length and width of your paper, of your page. Okay, so
एमएस वर्ड ओके आई एम गोइंग टू स्विच द लैंग्वेज. मैंने आपको ये बताया है कि हम लोग एमएस वर्ड को किस तरीके से यूज करेंगे और किस तरीके से आप अपने पेपर की लेंथ और विड्थ को देखेंगे. तो मैंने यहाँ पे आपके सामने एमएस वर्ड को नीचे बॉटम से जो है वो क्लिक किया, डबल क्लिक किया तो आपके पास ये ट्यूटोरियल जो है वो ओपन हो जाएगा. उसके बाद आप ब्लैंक डॉक्यूमेंट को जो है वो क्लिक करेंगे. ब्लैंक डॉक्यूमेंट को आप क्लिक करेंगे तो फिर उसके बाद आपके पास कुछ इस तरीके से पेपर जो है वो अपीयर हो जाएगा. अगर आप साइड पे जो बिल्कुल साइड वाला कॉर्नर है वहां पे डबल क्लिक करेंगे, डबल टैप करेंगे तो आपके पास जो है वो एक जो है वो बॉक्स अपीयर हो जाएगा. ये बॉक्स आपको तीन चीजें बताता है. एक मार्जिन, मार्जिन में आपके देखेंगे कि पेज का आपने मार्जिन क्या रखना है. ठीक है, हम मार्जिन लाइंस ड्रॉ करते हैं ना तो ये सेम मार्जिन होता है. मार्जिन हम टॉप से बॉटम से लेफ्ट से राइट से 1 1 1 1 रखते हैं. ठीक है, और गटर की पोजीशन जो है वो हम लोगों ने लेफ्ट रखनी है. गटर आपको ये बताता है कि आपने अल्फाबेट्स को स्टार्ट कहाँ से करना है. ठीक है, फ्रॉम द लेफ्ट टू राइट. ठीक है, हम अल्फाबेट इस तरीके से लिखते हैं ना, इस तरीके से तो नहीं लिखते, तो ये होता है. फिर उसके बाद आपके पास ओरिएंटेशन आ जाती है कि आपने पेज के ऊपर जो है वो काम किस तरीके से करना है. आपके पास जो आप लिखेंगे वो ओरिएंट किस तरीके से हो, या तो वो ऊपर से नीचे की तरफ होगा या फिर वो साइड से साइड की तरफ होगा. अगर वो ऊपर से नीचे होगा तो वो पोर्ट्रेट में आएगा, अगर वो यहाँ से इस तरीके से होगा तो वो लैंडस्केप में आएगा, यानी कि जमीन के साथ साथ आएगा, यानी कि लैंड की तरह होगा. फिर उसके बाद आप पेपर को देखते हैं कि पेपर आपने जो है वो किस तरीके से लेने हैं. नॉर्मल साइज हम लेते हैं. यहाँ पर आपके पास और भी ऑप्शन आ जाते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ. हमारे पास मिरर मार्जिन आते हैं, टू पेपर्स पर शीट आते हैं, बुक फोल्ड आते हैं और रिजर्व बुक फोल्ड आता है. अगर आपके पास जो है वो अब हम लोग नॉर्मल पेपर लेते हैं, यानी हम लोग एक पेपर के ऊपर एक ही पेज बनाना चाहते हैं, आपके पास इस तरीके से दिया जाता है कि एक पेज के ऊपर जो है वो दो कॉलम आ जाते हैं या फिर बुक की फॉर्म का आ जाता है. ठीक है, कि आप जिस तरीके से बुक को ओपन करते हैं तो आपके पास अक्सर आप जब फोटो कॉपी लेते हैं तो फिर वो आप उस तरीके की फोटो कॉपी भी लेते हैं कि एक पेज के ऊपर चार से चीजें आ रही होती हैं, तो फिर वो जो है वो बुक फोल्ड आ जाता है. अच्छा, उसके बाद आपको नीचे वो प्रीव्यू दिखा रहा है कि जब आप लिख चुकेंगे तो आपका पेपर जो है वो कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा. ये हम अप्लाई जो होल डॉक्यूमेंट करते हैं, क्योंकि जब हम लोग सारा लिख रहे हैं वो सारा हमें इसी तरीके से चाहिए है. ठीक है, तो ये हमारे पास जो है वो पेज आ गया. ठीक है, हम लोगों ने देख लिया कि पेज की मार्जिन कैसे हम लोगों ने देखनी है. उसके बाद मैं आपको यहाँ पे सिंपल सिंपल जो है वो पहले लेक्चर में ये बता देती हूँ कि हमारे पास जो है वो वर्ड को जब हम ओपन करेंगे, पेज को सेट कर लेंगे, पेज की मार्जिन वगैरह सब कुछ देख लिया कि वो ठीक है, उसके बाद हम लोग ये देखेंगे कि हमारे पास जो है वो एम एस वर्ड के ऊपर हमें नजर क्या आ रहा है. ठीक है, तो ये मेरे पास जो है वो सबसे पहले आप ये देखेंगे कि यहाँ पे जो है वो आपको जो मेरी स्क्रीन शो हो रही है वो क्या क्या चीज दिखा रही है. तो आप ये देखिए कि सबसे पहले आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, यहाँ पे मैं जूम इन करती हूँ इस एरिया को. अच्छा ठीक है, मेरा ये स्क्रीन जो है वो जूम नहीं हो रही, तो टूल बार जो है उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है वो जहाँ पे कैलिब्री लिखा है बॉडी, ये जो है वो मेरे पास सारे फॉन्ट आते हैं. ठीक है, फॉन्ट का मतलब है कि आप जो लिख रहे हैं वो साइज, आप जो वो जो लफ्ज़ है उसका स्टाइल कैसा होना चाहिए. अब अगर मैं आपको यहाँ पे जो है वो करके दिखाती हूँ, मैं थोड़ा जूम इन कर लेती हूँ पेपर को ताकि आप लोगों को ये नजर आ जाए. ठीक है, मैंने बताया था कि हम 140 पे देख के देखते हैं कि कैसा आता है. अच्छा, अब अगर मेरे पास जो है वो राइटिंग स्टाइल जो है वो कलबरी है जो कि यहाँ पे सेट हुआ हुआ है, तो फिर इसमें जब मैं लिखूंगी तो वो कुछ इस तरीके से आएगा, माय ट्यूटर. ठीक है, अब अगर इसी को मैं सिलेक्ट करके फॉन्ट साइज चेंज करूं, टाइम्स न्यू रोमन करूं, तो वो कुछ इस तरीके से आएगा. ठीक है, मैं जरा इसको बड़ा कर लेती हूँ साइज को ताकि आपको नजर आए. ओके, ये टाइम्स न्यू रोमन में है, जिसमें हम अक्सर ऊपर डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो हमारे जो लीगल डॉक्यूमेंट होते हैं वो हम टाइम्स न्यू रोमन में लिखते हैं. हमारे असाइनमेंट, हमारे प्रेजेंटेशन की जो राइटिंग होती है, पीपीटी के ऊपर जो राइटिंग हुई होती है, वो सारी हम लोग टाइम्स न्यू रोमन में करते हैं. तो ये जो है वो ये इस तरीके का आएगा. अगर मैं इसको चेंज करूँ, कोई और फॉन्ट स्टाइल लूँ, फॉन्ट का मतलब होता है जो लफ्ज़, और स्टाइल का मतलब है उसकी स्टाइलिंग, एरियल लूँ तो एरियल कुछ इस तरीके से आएगा. ठीक है, मैं ऐसा करती हूँ कि यहाँ पे वन बाय वन लिख लेती हूँ. ठीक है, ये कलबरी हो गया, उसके बाद
इसको मैं चेंज करके कर लेती हूँ टाइम्स न्यू रोमन, तो दोबारा लिखती हूँ मैं यहाँ पर आपको। मैं दो तीन राइटिंग्स करके दिखाती हूँ ना, आप तक देखेंगे कि क्या जो है वो स्टाइलिंग होती है। अब ये देखिए मेरे पास जो है वो इसका नाम है, इस राइटिंग का नाम मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, इलामा स्क्रिप्ट डेमो, यस दिस वन इज, ठीक है। तो ये जो है वो इस फॉन्ट स्टाइल का नाम था, और कुछ इस तरीके से जो है वो ये नजर आता है, ठीक है। एक और लिख लेती हूँ यहाँ मैं, और इसका स्टाइल चेंज करके देखते हैं। मेरे पास आ गया था कॉपर ब्लैक, ठीक है। तो कॉपर ब्लैक जो है वो कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। ये आप लोगों ने देखा, अगला फॉन्ट स्टाइल चेंज करके देखते हैं और कौन कौन से हमारे पास जो है वो अवेलेबल हैं। अल्जीरियन जो है वो स्टाइल कुछ इस तरीके से होता है। अक्सर हमारे पास जो हमारी प्रैक्टिकल कॉपीज होती हैं उनका जो सर्टिफिकेट का पेज होता है वो अल्जीरियन स्टाइल में हुआ होता है, ठीक है। इसका राइटिंग स्टाइल चेंज करते हैं और देखते हैं। ओके ये है मेरे पास, इसका क्या नाम है। ओके इस राइटिंग स्टाइल का नाम है ब्रश स्क्रिप्ट, यानी कि जिस तरह किसी ने ब्रश के साथ उसको लिखा हुआ हो, ठीक है। अच्छा जी, तो मैं थोड़ा जूम आउट करके दिखाती हूँ कि ये कुछ इस तरीके से हमारे पास जो है वो राइटिंग ये फॉन्ट के स्टाइल से, ठीक है, जो मैंने यहाँ से चेंज किए, ठीक है। उसके बाद अगर मैंने किसी वर्ड को बोल्ड करना है तो ये बी को मैं प्रेस करूंगी तो ये बोल्ड हो जाएगा। अटैलिक्स करना है तो आई को प्रेस करूंगी, अटैलिक्स हो जाएगा। अटैलिक्स का मतलब थोड़े टेढ़े हो जाएंगे अल्फाज। अंडरलाइन करना है तो मैं अंडरलाइन कर दूंगी। अब अंडरलाइनिंग में भी जो है वो, अंडरलाइनिंग के बारे में मैं बाद में बताऊंगी आप लोगों को कि और क्या क्या कुछ हो सकता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट आता है मेरे पास फॉन्ट का साइज, यानी कि आपने कितना साइज लेना है। अब मेरे पास जो है वो ये सारा जो है 48 साइज मैंने लिया था, आप इसको 12 भी कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरे पास 12 साइज में आ गया। फिर मैं आगे इसका साइज चेंज करती हूँ, मैं इसका साइज कर देती हूँ 14, ठीक है। फिर उसके बाद 14 के बाद मैं यहाँ से 18, ठीक है। फिर 18 के बाद 20, ओके 20 के बाद 22, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से जो है वो हम फॉन्ट का साइज और फॉन्ट का स्टाइल दोनों चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो है वो नेक्स्ट जो चीजें हैं वो यहाँ पे आती है मेरे पास, यहाँ से जहाँ मेरे आप माउस को देखें कि मेरे माउस का एरो कहाँ जा रहा है, यहाँ से लाइन अलाइनमेंट होती है, ठीक है। यानी कि मिडिल में करना है तो मिडिल में हो जाएगा, ये इस तरफ से करना है तो इस तरफ से हो जाएगा, जस्टिफाई करना है तो यानी सारा इक्वल हो जाएगा। ये सारी चीजें मैं आपको तब बताऊंगी जब मैं पैराग्राफ राइटिंग आपको बताऊंगी कि वर्ड को पैराग्राफ राइटिंग कैसे करते हैं, ठीक है। अभी मैंने आज आपको बताया कि हम लोगों ने बेसिकली वर्ड को ओपन कैसे करना है, और वर्ड को ओपन करने के बाद हमने पेज को कैसे सिलेक्ट करना है, पेज का मार्जिन क्या रखना है, पेज की लाइन अलाइनमेंट क्या करनी है, पेज को किस तरीके से सेटअप करना है, ठीक है। तो ये मेरा पेज जो है वो सेटअप हो गया, ठीक है। अब मैं आपको नेक्स्ट में बताऊँ, अच्छा, और मैंने आज आपको ये भी बताया है कि हम फॉन्ट का साइज और फॉन्ट का स्टाइल जो है वो किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ये सारे स्टाइल्स जो है वो आपको अवेलेबल नहीं होते, कुछ स्टाइल्स जो है वो आपके इन बिल्ड होते हैं, यानी कि वर्ड की तरफ से आपको कुछ स्टाइल्स मिलते हैं। तो फिर आपने बाकी जो स्टाइलिश जो राइटिंग होती है, जैसे ये ब्रश स्क्रिप्ट की राइटिंग थी और ये जो ज्वाइनिंग राइटिंग यहाँ पे आपको नजर आ रही है, ये जो है दोनों मैंने नेट से डाउनलोड की थी। तो ये आप लिख के सर्च कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगी अपने अगले ट्यूटोरियल में कि किस तरीके से जो है वो आप राइटिंग स्टाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो
तो फिर उसके बाद मैंने आपको ये बताया है कि आप साइज किस तरीके से चेंज कर सकते हैं और वर्ड्स को बोल्ड और अंडरलाइन किस तरीके से कर सकते हैं, इटैलिक्स किस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के ट्यूटोरियल के लिए मेरा ख्याल है कि इतना काफी था। नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी कि बाकी चीजें वर्ड पे हम किस तरीके से करते हैं। तो आई होप कि दिस वीडियो से हेल्प यू। वीडियो को लाइक करें, कमेंट में मुझे बताइए अगर आपको कोई चीज पूछनी है या कोई चीज आपको समझ में नहीं आई तो मुझे कमेंट कीजिए, और वीडियो को शेयर कीजिए बाकी लोगों के साथ भी ताकि ये इजी और हेल्पफुल थिंग उनको भी पता चले। और सीखते रहे, सिखाते रहे, सबका ही जारी होता है। और सब्सक्राइब करें चैनल ताकि हम लोग बहुत जल्द 1K फॉलोअर्स तक पहुंचे। एंड वी विल मीट इन अदर वीडियो। टिल देन अल्लाह हाफिज़।